का माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों अगर हमारे चैनल को देख रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राइबर लाजमी करें। आज मैं दो कबूतर एक और आपको दिखा रहा हूँ जो कि ये आज का शिकार किया हमने। ये देखो बड़ा रंगीन कबूतर है एक तो। ये कबूतर चेक कर रेसी, बड़ा अजीब सा कबूतर है। बाजी माजी वाला तो ये नहीं है, लेकिन ये फैंसी कबूतर है। आज ये दो आप चढ़ गए, आप शो करें। ये देख, ये देख, इसके अंदर कड़ी शड़ी भी है। देख, ये देख, और देखा सरखा बत्तख है, बत्तख। ऐसा लगता है कि बत्तख है। अजीब से कबूतर है। ये देख, ये चेक कर ले। ये भी पता नहीं किसी ने नया लाया होगा, उड़ाया है क्या किया, आके उधर ऊपर बैठ गया। तो मैंने कहा चलो आज ये दोस्तों के साथ शेयर करता कि हमारे पास ऐसे कबूतर भी आते हैं जो बिल्कुल हमारा किसी काम का नहीं है, लेकिन है कि फैंसी कबूतर है, खूबसूरत भी है। और ये काला तो फिर भी चलो गुजारा करेगा थोड़ा बहुत, और दूसरा तो बिल्कुल बत्तख है। आपको मैं और नजदीक से दिखाता हूँ इस कबूतर को। ये चेक करो, इसके साथ साथ मैं आपको एक और बच्चे भी दिखाता हूँ जो बिल्कुल छोटे थे। ये देखें, ये वो दो बच्चे, ये बिल्कुल छोटे थे। अभी माशाल्लाह इस पे पर सर आ गया कुछ ना कुछ। ये देख, एक इधर, ये देख, ये देख, अभी दूसरी अंडी भी की है मादी ने। पहले बच्चे बड़े नहीं हुए थे, दूसरी अंडी दे दी। इसके साथ मैं आपको एक और बच्चा दिखाता हूँ, जबकि ये बैठा हुआ है, बैठा हुआ है चुपके। ये देखें, इससे अलावा और भी दो बच्चे हैं। वो ये देखो दोनों बच्चे बैठे हुए, ऐसे कुड़क बैठे हैं। ये बच्चे काफी माशाल्लाह बड़े हो गए। अभी गर्मी है, मुश्किल है, अभी भी बीमार हो सकता है, बाकी तो मर गया। ये कुछ बच्चे अभी काफी छोटे हैं माशाल्लाह। तैयार तो किए। बत्तख चुप गई, बत्तख दिखाता हूँ। बत्तख का असल रूप भी दिखावा ना। ये देखो बत्तख, अजीब सा कबूतर है यार। ये देखिए, देख के और ले जाता है। ये देखिए बत्तख, फैंसी बत्तख। इसी में